सुबह का समय था। गांव में शांति फैली हुई थी। एक किसान अपने खेतों में मन लगाकर काम कर रहा था। पास ही एक पेड़ पर एक तोता बैठा था। वो चुप था, थोड़ा थका हुआ और सब कुछ ध्यान से देख रहा था। किसान की नजर जब तोते पर पड़ी तो उसने प्यार से जमीन पर कुछ दाने रख दिए। तोता धीरे धीरे नीचे आया और शांति से दाने खाने लगा। दाने खाते हुए तोते ने हल्की सी आवाज में कहा, धन्यवाद। तभी अचानक तेज हवा चलने लगी। पेड़ जोर जोर से हिलने लगा, जैसे गिरने वाला हो। तोते ने खतरा भांप लिया। वो जोर से चिल्लाया, रुको। किसान तुरंत रुक गया। उसी पल पेड़ जमीन पर गिर पड़ा और किसान की जान बच गई।